बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्ली पालने के हवाले से सवाल ये हुआ है कि क्या घर में बिल्ली वग़ैरह पाल सकते हैं। तो सीधा सा जवाब ये है कि अगर कोई बंदा बिल्ली पाल रहा है तो शरअन उसमें कोई हर्ज नहीं है कि हदीस मुबारक के अंदर आता है कि काशान रिसालत अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम में बिल्ली वग़ैरह गुज़रा करती थी कि महबूब करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक मुकाम पर वज़ू फरमा रहे थे और बिल्ली आकर रुक गई तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पानी उसकी जानिब कर लिया और उस बिल्ली ने उसमें से पानी भी पिया। तो अगर कोई बंदा बिल्ली वग़ैरह पाल रहा है तो उसमें शरअन कोई क़बाहत या कोई हर्ज नहीं है। हाँ, बस उसके अंदर बाज़ दफ़ा ये शुबा पैदा किया जाता है कि बिल्ली गुज़र रही है तो उसके जिस्म का बाल झड़ रहा है, या बिल्ली जब पालता है कोई बंदा तो उसको हाथों में से पकड़ता भी है, अपने ऊपर बैठा भी लेता है। तो इन तमाम सूरतों के अंदर बस ये देखना है कि बिल्ली के जो ज़ाहिरी बदन है उस ज़ाहिरी बदन पर कोई निजासत लगी हुई है कि नहीं लगी हुई। अगर उसके ज़ाहिरी बदन पर कोई निजासत लगी हुई है तो उस निजासत की लगने से फिर बंदे का हाथ नापाक हो जाएगा, या वो निजासत कपड़े पर लगेगी तो बंदे का कपड़ा नापाक हो जाएगा, या वो जिस जगह पर बिल्ली जाएगी और बिल्ली के ऊपर जो निजासत लगी हुई है वो किसी जगह पर लगती जाएगी तो वो चीज़ें नापाक होती जाएंगी। लेकिन अगर बिल्ली के ज़ाहिरी बदन पर कोई निजासत नहीं लगी हुई तो अब उस सूरत में इस शुबा में पढ़ने की कोई ज़रूरत और हाजत नहीं है कि ये चीज़ नापाक है या पाक है, फिर वो चीज़ पाक होती है। वस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।